नमस्कार दोस्तों, ज्ञान सेंटर चैनल में मैं विपिन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज यहां पे हम लोग बात करने वाले हैं, बात नहीं करने वाले हैं, वायरिंग डायग्राम समझने वाले हैं। यानी कि जो मैंने पहले वीडियो बनाया था डिस्ट्रीब्यूशन पैनल बोर्ड का कि किस तरह से काम करता है, प्रैक्टिकल वीडियो बना के आपको समझाया था, उसी पैनल बोर्ड का डायग्राम यहाँ पे बना के हम लोग समझने वाले हैं। बना के मतलब ऑलरेडी मैंने पहले ही बना लिया है और पूरा नहीं बनाया, क्योंकि पूरा बनाने में बहुत सारी चीज़ें ऐड करनी पड़ती, वीडियो बहुत लंबा हो जाता पहले, इसीलिए बना लिया था कि वीडियो छोटा रहे और जल्दी से आपको समझ में आ जाए, आपका भी टाइम बचे, मेरा भी टाइम बचे। जहाँ तक बात है कलर की, तो मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहता हूँ। जहाँ तक बात आती है मार्कर की, तो मार्कर तो बहुत सारे हैं, मगर ये बंद हो चुके हैं, सिर्फ एक ही चल रहा था। तो मैंने इस तरह से एक ही कलर से पूरा डायग्राम बना दिया। मगर एक कलर हो या बहुत सारे कलर हो, यहाँ पे समझना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो मैं आपको फटाफट से वायरिंग डायग्राम यहाँ पे समझा देता हूँ। डिस्ट्रीब्यूशन पैनल बोर्ड का जो हमने वीडियो देखा था, आपने नहीं देखा तो यहाँ पे आ रहा होगा, देख लीजिए। वो पैनल बोर्ड का वायरिंग डायग्राम हम बनाना चाहे तो किस तरह से बना सकते हैं, या फिर किस तरह का वायरिंग डायग्राम उसका होता है। चलिए सबसे पहले यहाँ पे स्टार्ट करते हैं इनपुट सप्लाई से। तो देखिए इनपुट सप्लाई ये है एसीबी, एयर सर्किट ब्रेकर। इनपुट सप्लाई यहाँ से आती है जो गवर्नमेंट के थ्रू या फिर कोई इलेक्ट्रिसिटी कंपनी के थ्रू आती है। जहाँ तक गुजरात की बात करूँ तो ये अलग अलग कंपनी है, जैसे कि GEB गुजरात इलेक्ट्रिक बोर्ड, अब तो इसका नाम चेंज हो गया, PGVCL हो गया, या फिर जो भी है, यहाँ से वो सप्लाई आएगी एसीबी में, ठीक है। और जहाँ तक बात आती है डीजल जनरेटर की, तो यहाँ पे मैं डीजल जनरेटर देखिए, तो देखिए आपने जो वीडियो में देखा था उसमें एक चेंज ओवर स्विच थी, और चेंज ओवर स्विच में DG1 और DG2 था। तो ये देखिए DG1, यहाँ पे DG1 के ये टर्मिनल है, तो यहाँ पे DG1 के कनेक्शन लग जाएंगे डीजल जनरेटर के। अगर डीजल जनरेटर दूसरा होगा तो यहाँ पे उसके चारों कनेक्शन यहाँ पे लग जाएंगे। तो चेंज और स्विच मैंने दिखाया, कभी DG1 पे है तो DG1 पे आप इस तरह से रख देंगे, तो ये सप्लाई यहाँ से यहाँ पे जाएगी, वो भी अभी आपको समझा। अगर इसको आप घुमा के DG2 पे, ये एरो चलिए ये मैंने घुमा दिया, तो डीजल जनरेटर 2 है, तो उसकी सप्लाई यहाँ से यहाँ डिस्ट्रीब्यूट होगी। और इसको आप सेंटर में रख देंगे, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ऑफ। चलिए ये ऑफ, अगर ये एरो सेंटर में यहाँ पे चला गया, ये चला गया, तो ये ऑफ। तो इस तरह की ये चेंज और स्विच सबसे पहले यहाँ पे डीजी के इनपुट सप्लाई में, जो डीजी से हमारे पैनल बोर्ड में, डिस्ट्रीब्यूशन पैनल बोर्ड में आती है, इनपुट सप्लाई ये चेंज ओवर स्विच में आई। आई होप कि आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पे देखिए समझ लेते हैं, DG1 पे हमने ये रख दिया, यहाँ पे DG1 पे, चलिए एरो DG1 की सप्लाई कहाँ जाएगी, यहाँ से यहाँ जाएगी। ये चारों सप्लाई यहाँ पे इनपुट सप्लाई दी हमने, 3 फेज पावर प्लस न्यूट्रल। तो यहाँ से ये देखिए, इसको कई लोग बस बार बोलते हैं, कई लोग चैनल बोलते हैं, मैं दोनों बोलता हूँ। आप समझ लीजिए, पैनल बोर्ड में जो मैंने प्रैक्टिकल वीडियो में दिखाया है उसमें देख लीजिए, आप बस बार बोलिए या फिर इसको चैनल बोलिए, जो भी बोलिए, ये चारों के चारों चैनल में चली जाती है। यहाँ पे आप इसको न्यूट्रल समझ लीजिए, ये R, ये Y और ये ब्लू, ये तीनों फेज ये चैनल के थ्रू, ये बस बार के थ्रू पूरे पैनल बोर्ड में चली जाती है। मैंने आपको दिखाया था प्रैक्टिकल वीडियो में, पूरे पैनल बोर्ड में इस तरह के 8 चैनल या बस बार थे। अब देख लेते हैं कि जो गवर्नमेंट के तरफ से जो ये सप्लाई आ रही है वो कहाँ तक जा रही है, ये भी समझने वाली चीज़ है। गवर्नमेंट के थ्रू जो सप्लाई आ रही है उसमें सबसे पहले यहाँ पे एसीबी, एयर सर्किट ब्रेकर लगा हुआ है, उसमें हमें ये इनपुट सप्लाई देनी है। पहली सप्लाई जो आ रही है वो यहाँ पे कोई कंपनी या गवर्नमेंट के थ्रू एसीबी में, एसीबी से होके ये बस बार या चैनल में चली जाती है चारों सप्लाई, यानी कि ये न्यूट्रल, ये R, ये Y और ये B, RYB, ये 3 फेज और एक न्यूट्रल, यहाँ पे पूरे पैनल बोर्ड में चली जाती है। तो हमारे पूरे पैनल बोर्ड में 8 चैनल या बस बार होती है डिस्ट्रीब्यूशन पैनल बोर्ड में। अब वहाँ से प्लांट में किस तरह से सप्लाई, यानी कि फीडर में किस तरह से सप्लाई यहाँ से दी जाती है, वो भी एक समझने वाली चीज़ है। चलिए वो भी समझ लेते हैं। और एक दूसरी बात भी मैं आगे आपको समझाऊंगा कि क्या अगर इलेक्ट्रिसिटी ऊपर से आ रही है तो कुछ फीडर उस पर चला सकते हैं और कुछ फीडर हम लोग डीजल जनरेटर पे भी चला सकते हैं, वो भी समझाऊंगा। देखिए ये सप्लाई, ये 4 जो डीजल जनरेटर की थी वो 4 ये बस बार में चली गई, और जो ये गवर्नमेंट से आ रही थी वो भी 4 बस बार में चली गई। अब यहाँ पे आती है चेंज ओवर स्विच, एक एक फीडर की अलग अलग। जैसे कि ये फीडर नंबर 1 है, चलिए मैं F
1 यहाँ पे इसका ड्रॉइंग कर देता हूँ F1। तो यहाँ पे ये चेंज ओवर स्विच है, ये जो चीज़ है ना ये चेंज ओवर स्विच है, ठीक है, चेंज ओवर स्विच है। चेंज ओवर स्विच में इनपुट सप्लाई कहाँ से आ रही है, देखिए एक तो डीजल जनरेटर से ले लिया, 1 2 3 और 4 वायर यहाँ से आ गए ये चेंज ओवर स्विच के अंदर, ठीक है। उस तरह से जो ये गवर्नमेंट के थ्रू या फिर कोई कंपनी के थ्रू सप्लाई आती है वहाँ से 4 वायर ये चेंज ओवर स्विच में आ गए, ठीक है। अब चेंज ओवर स्विच मैंने इस तरह से करके रखी है कि इसका एरो यहाँ पे है, तो ये पावर यहाँ से यहाँ पे जाए रे, यहाँ से यहाँ पे क्या है MCCB है, ये यहाँ से यहाँ पे ये पावर जा रहा है। अगर मैं ये चेंज ओवर स्विच को इधर से घुमा के इसका हैंडल इधर कर दूंगा तो ये जो डीजल जनरेटर की सप्लाई है यहाँ से यहाँ पे जाएगी MCCB में, और अगर मैं यहाँ पे सेंटर पे इसको रख देता हूँ तो ये फीडर ही बंद हो जाएगा, यानी कि ऑफ हो जाएगा, ठीक है। अब हमें इसको इधर ही रखना है। अब मैंने यहाँ पे सिर्फ एक चेंज ओवर स्विच का यूज़ किया, जो हमने पैनल बोर्ड देखा था उसमें ऐसी बहुत सारी चेंज ओवर स्विच थी, तो यहाँ पे आप दूसरी लगा दीजिए, तीसरी लगा दीजिए, जितने भी आपके फीडर है उतने लगा दीजिए। तो यहाँ से आपको समझ में आ गया, इसको ऑन ऑफ करेंगे तो ही डीजी का पावर इसमें आएगा पैनल बोर्ड के अंदर, और इसको आप चेंज करेंगे तो ये डीजी लेना है या फिर गवर्नमेंट से लेना है वो आएगा। एसीबी को ऑफ करने से जो गवर्नमेंट से सप्लाई आ रही है या फिर कोई कंपनी से, वो यहाँ से डिस्कनेक्ट हो जाएगी। जैसे ही आपने इसको बटन प्रेस करके इसको ऑफ कर दिया तो ये सप्लाई बंद हो जाएगी पूरे पैनल बोर्ड में, ठीक है। अगर ये चेंज ओवर स्विच को इस तरफ रखा तो ये सप्लाई MCCB की तरह यहाँ से आएगी, इस तरफ रखा तो ये डीजल जनरेटर की यहाँ से आएगी, ये फीडर 1 में। उस तरह से सारे फीडर में आप ये यूज़ कर सकते हैं। अब MCCB क्यों यहाँ पे लगाया है, MCCB इसीलिए लगाया हुआ है, अगर देखिए यहाँ पे कोई प्रॉब्लम आ गया, देखिए यहाँ पे एक प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं कि ये वायर यहाँ से शॉर्ट सर्किट हो गया, ये कहाँ जाएगा, चेंज ओवर स्विच। चेंज ओवर स्विच में कोई प्रोटेक्शन नहीं है, यहाँ से यहाँ गया, ACB में गया या फिर यहाँ गया, ये सारी चीज़ को प्रॉब्लम आ सकता है। तो यहाँ पे अगर कोई भी शॉर्ट सर्किट हो पूरे फीडर में तो यहाँ पे MCCB है ये ट्रिप हो जाएगा, यहाँ से पावर डिस्कनेक्ट हो जाएगा, ये MCCB बंद हो गया, एक ही फीडर आपका बंद होगा। यहाँ पे आपके जो डिस्ट्रीब्यूशन पैनल बोर्ड है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। यानी कि जिस तरह आप चेंज ओवर स्विच को यहाँ चेंज करेंगे MCCB में पावर जाएगा, और यहाँ से आपके प्लांट में जहाँ पे भी आपने ये फीडर यूज़ किया वहाँ पे जाएगा। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि ये डिस्ट्रीब्यूशन पैनल कैसे वर्क करता है, इसका वायरिंग डायग्राम कैसा होता है, एक एक चीज़ यहाँ पे समझा दी आपको। फिर से एक बार थोड़ा सा रिपीट कर देता हूँ। डीजल जनरेटर की सप्लाई यहाँ, ये स्विच चेंज ओवर स्विच है, इसको ऑन करेंगे आप DG1 या DG2 पे करेंगे तो ये बस बार के थ्रू सप्लाई यहाँ जाएगी। ACB को ऑन या ऑफ करेंगे तो ये गवर्नमेंट या कोई इलेक्ट्रिक कंपनी से आ रही है, वो सप्लाई यहाँ जाएगी। दोनों सप्लाई ये एक एक फीडर के चेंज ओवर स्विच में जाएंगे। चेंज ओवर स्विच आप जिस तरह रखेंगे, इसका हैंडल रखेंगे, वहाँ से सप्लाई MCCB में जाएगी और MCCB से सप्लाई आगे प्लांट में जाएगी। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन पैनल बोर्ड की वायरिंग थी जो मैंने आपको दिखाया था। अगर समझ में आ गया, वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, क्योंकि इलेक्ट्रिक और टेक्नोलॉजी के बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। और अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर दीजिए।